हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक हो? हम लोग भी ठीक हैं। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, अपना सामान में रखे। तो आज बनाएगा कहवा। ये मलट्टी मलट्टी खांसी को दूर करता है, गले की खराश को दूर करता है। ये दालचीनी, ये भी गले के लिए बहुत मुफीद है। ये मोटा वाला इलायची डंडी वाला ना, ये भी गले के लिए बहुत अच्छा है, इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छा है। ये बदियान का फूल, ये सर में दर्द हो और ज़ुकाम हो, नज़ला हो, गले में ख़राश हो, उसके लिए बहुत अच्छा है। ये आ गया लौंग, लौंग भी गले के लिए बहुत अच्छा है। ये आ गया काली मिर्च के दाने, तो ये तो एंटीबायोटिक है, ये तो बहुत अच्छा है। ये आ गया सब्ज़ वाला इलायची, और ये आ गया थोड़ा सा सौंफ। सारी चीज़ें बहुत अच्छा है। ये आ गया अदरक के कुछ पीस ना। तो ये आज बनेगा इन्फेक्शन से पाक, इन्फेक्शन को दूर करेगा, खांसी को, नज़ला ज़ुकाम को। कहवा बनेगा, कहवा बनेगा, बहुत मज़ेदार और अच्छा कहवा बनेगा। इसमें एक और चीज़ डालेगा, वो है जवैन। जवैन का एक चुटकी डालेगा, ये सिर्फ एक चुटकी जवैन का है, और सौंफ है, और अदरक है, बादियान है, काला मिर्च है, लौंग का 3 दाना है, दालचीनी है, और मलट्टी है। मलट्टी पंसारी से 50 रुपए का इतना में लेके आया, पूरा पाव तकरीबन। सारा सर्दियों में ख़त्म नहीं होएगा। मलट्टी इतना अच्छा चीज़ है, जब खांसी शुरू हो तो मलट्टी मुंह में रख लें तो खांसी गैब। ये सारी चीज़ों का, इलायची का मैंने मुंह खोल दिया है, और मलट्टी का ऐसे ही पीस डाल देगा ना, अच्छी तरीके से धो के वाश करके। और आज बनाएगा कहवा मट्टी के हांडी में ना। ये मैंने छोटा सा मट्टी का हांडी लाया है, ये देखो कोरा इतना अच्छा है ना। इसमें 4 कप बन जाता है, इतना ऊपर से छोटा नज़र आता है, लेकिन कहवे का या चाय का 4 कप में इसमें बनेगा ना। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। ये मैं दही के लिए लाया था, लेकिन मैंने कहा इसमें कभी कभी चाय बनाएगा या कहवा बनाएगा। ये देखो इसमें कितना पानी आ गया है ना। तो माशाल्लाह ये ख़ारिश गले में नहीं आएगी, ख़राश नहीं होएगी, ये खांसी नहीं आएगी, नज़ला ज़ुकाम ठीक हो जाएगा। नाक में से जो पानी बहता है, छाती में रेशा जम जाता है, और सांस सही नहीं आता, और बंदे को लेट नहीं सकता, सर में दर्द होता है। तो ये कहवा ज़रूर पिए। ये कहवा इतना अच्छा चीज़ है, इतना अच्छा चीज़ है। तो ये कहवा देखो, जो दरमियान वाला छोटा वाला चूल्हा होता है ना, मैंने उसके ऊपर इसको हांडी को रखा है ना। तो माशाल्लाह देखो, ये हांडी मुझे बहुत अच्छा लगा है। कमेंट में मुझे बताएं कि ये मेरा छोटा सा हांडी आप लोगों को कैसा लगा ना। जब हम छोटा होता था तो इतना इतना हांडी और छोटा सा चूल्हा बनाता था, उसके ऊपर चावल पकाते थे, चाय बनाते थे। फिर सारा कोई घर से बच्ची पत्ती लेके आती थी, कोई चीनी लेके आती थी, कोई थोड़ा सा दूध ले आती थी, कोई ऐसे लकड़ियाँ ले आती थी। सारा बैठ के दोपहर के टाइम, छोटे होते थे ना, तो मैंने कहा आज मुझे छोटी बचपन का याद ताज़ा हो गया है ना। ये मैंने किचन का देखो सारा माशाल्लाह, गुल बीबी ने सफाई किया हुआ, दीवारें साफ़ हो गई हैं। ये वाइट कलर का दीवारें और थोड़ा थोड़ा मैली हो जाती हैं ना, चूल्हा की वो भाप लग लग के। तो उसने आज सारा सफाई किया हुआ, बहुत वाइट किचन हमारा हो गया है ना, क्लीन हो गया है, साफ़। तो मैंने कहा मैं इधर कहवा तैयार करेगा, और मज़ेदार कहवा हांडी में पक पक के पकेगा। ये थोड़ा सा वीडियो टेढ़ा हो गया है, तो कैमरा को समझ नहीं आया कि कैसा रखना है ना, तो थोड़ा सा हमारा वीडियो ऐसे हो गया है। तो बहुत मज़ेदार कहवा है, इसको ज़रूर एक दफ़ा बनाएं। ये अच्छे तरीके से पक पक के देखो कितना रह गया है ना। तो माशाल्लाह फिर भी कोई मसला नहीं, 3 कप तो रह गया है। इसमें देखो मलट्टी, अदरक, इलायची, सौंफ, एक चुटकी जवैन का, और सारी चीज़ें, दालचीनी, और पका है। तो ये बिल्कुल गला ठीक कर देगा। ये ज़रूर बनाएं। वीडियो अच्छे लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें, और अच्छा अच्छा कमेंट करें। और मेरे सारे प्यारे प्यारे व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया, जो हमारा वीडियो देखता है, लाइक करता है, शेयर करता है। अल्लाह पाक सबको खुश रखे, अपना सामान में रखे, और अल्लाह पाक सबको बे औलादों को, जिनका औलाद नहीं, अल्लाह पाक आश के नरीना, आश के रसूल औलाद दे। और जिनका कोई कारोबार नहीं, अल्लाह पाक अच्छा सा कारोबार लगाए। और जिनका घर नहीं, कोई अच्छा सा प्यारा सा अल्लाह सबको घर दे, जिनका नहीं है। तो मेरा व्यूअर्स जिधर भी रहे खुश रहे, आबाद रहे, देश परदेश में जहाँ भी रहे खुश रहें। तो ये कहवा ज़रूर बनाएं। आजकल मौसम तब्दील हो रहा है, ठंडा पानी बिल्कुल भी ना पिएं,
ये देखें इसमें सारी चीज़ें बदियान अदरक और माशाल्लाह इतना अच्छा इसका खुशबू आ रहा है। मैं इसको कप में निकालेगा और दिखाएगा। ये इसमें शहद हमने डालना है ना। शहद थोड़ा सा जम गया था तो इसको मैंने चूल्हा के पास रखा हुआ है कि थोड़ा नरम हो जाए ना। इसमें मैं चीनी या गुड़ शक्कर कुछ भी नहीं डाला। आप लोग शक्कर भी डाल सकता है और चीनी भी डाल सकता है। मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला ना। मेरा थोड़ा सा गला ख़राब था, मैंने कहा मैं कहवा बनाएगा और वीडियो भी बना लेगा ना कहवा पे, अपना व्यूअर्स को भी दिखाएगा। गले में ख़राश हो रहा था तो मैं इंशाल्लाह ये कहवा पिएगा और अल्लाह पाक के रहमत से ठीक हो जाएगा ना। ये देखो बाप, इसके अंदर थोड़ा देर में बंद चूल्हा रखा है और माशाल्लाह दम पे ये कहवा हमारा पक्का है और बहुत मज़ेदार इसका खुशबू आ रहा है, यकीन माने। ये देखो है तो ऊपर से छोटा सा है लेकिन अंदर से ये इसमें कहवा वगैरह ज़्यादा आती है ना। आप लोगों के सामने देखो, अभी फुल भर के नहीं मैं हांडी रखा था ना, ये इतना भरा हुआ नहीं था, फिर भी देखो इसमें कितना कहवा आ गया है ना। 3 कप तो आराम से आ गया है। तो ये देखो मलट्ठी, ये मलट्ठी देखा है, ये मलट्ठी बहुत अच्छा चीज़ है। इसको मुंह में रखें तो खांसी खराश दूर हो जाता है गले का। ये 50 रुपए का ढेर मिल गया इतना ना। तो ये ज़रूर अपन सार से ले आए। और सौंफ भी बहुत अच्छा चीज़ है, अदरक बहुत अच्छा चीज़ है और एक चुटकी जवैन का डाला है और बादियान का फूल डाला है और ये छोटा छोटा सारी चीज़ें मैंने डाला है। देखो 1 कप उसमें हांडी में रह गया है और 2 कप भर गया है ना। मज़ेदार कहवा हमारा तैयार हो गया है। अभी इसमें शहद डालेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये शहद ज़रूर इस्तेमाल करें। शहद बहुत अच्छा चीज़ है। तो ये भी गले को ठीक करता है, गर्म पानी में डाल के पिएं। वज़न को तेज़ी से कम करता है और कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है। हो सके तो इसमें कहवे में शहद ही डालें, मीठा ना डालें ना, शक्कर गुड़ ना डालें, चीनी वगैरह। तो मज़ेदार ये कहवा तैयार हो गई है। ये देखो इस मलट्ठी को इसी हांडी में डाल देता है दोबारा, ताकि जो कहवा बच गया है उसमें इसका अरक निकलता रहे ना। 1 कप पीछे रह गया है, ऊपर से छोटा सा नज़र आता है लेकिन माशाल्लाह देखो, वो कहते हैं पंजाबी में कि गुण का पूरा है। अभी 2 कप कहवे का निकल आया और 1 कप फिर भी इसमें रह गया। ये देखो इसका कलर चेक करें, इसका खुशबू चेक करें। आप तो आप लोगों को खुशबू नहीं आता होगा। मज़ेदार। मैं इसका गुड़ पार के चखा, टेस्टी, बहुत मज़ेदार है, बहुत ही अच्छा बना है। ये देखो इसका चमक देखो, शाइनिंग देखो और बहुत आलीशान कहवा बना है ना। तो मौसम तब्दील हो रहा है, मौसम तब्दील लिहाज से ये कहवा बहुत बेहतरीन चीज़ है। ये ज़रूर बनाएं, बच्चों को दें, घर वालों को दें। रात को खाने के बाद ना, सोने से पहले ये कहवा पिएं और सुबह उठने के बाद पिएं। तो इंशाअल्लाह खराश मराश फिनिश हो जाएगा। तो कैसा लगा हमारा कहवा ये देखें। अभी मैं गुल बीबी को भी देता है और ख़ुद भी पीता है। गुल बीबी का भी थोड़ा सा गला ख़राश आ रहा है और मुझे भी, मेरे गले में भी हो रहा है ना। तो मेरा वीडियो टक करके लाइक करें, शेयर करें और अच्छा अच्छा कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।